अरे देखो यहाँ पर कितने सारे खिलौने हैं, लगता है यहाँ पर खिलौनों की शॉप लगी है। अरे लेकिन यहाँ पर दुकान के मालिक कहाँ पर है? दुकान के मालिक कहीं दिखाई नहीं दे रहे। यहाँ पर भी बहुत सारे खिलौने पड़े हैं और यहाँ पर भी, ओहो, लेकिन यहाँ पर दुकान के मालिक कहीं दिखाई नहीं दे रहे। अरे ये क्या, स्विमिंग पूल में देखो कितने सारे जानवर नहा रहे हैं और हल्क भी है यहाँ पर। अरे दुकान का मालिक तो नहीं है, चलो हम इसके सब टॉयज को यहाँ पर स्विमिंग पूल के अंदर फेंक देते हैं। हाँ हाँ चलो। अरे वाह देखो, ये तो मॉन्स्टर ट्रक थी, ये तो मुझे चाहिए थी, लेकिन मैंने भी इसको स्विमिंग पूल में फेंक दिया। चलो अब सबके सबको फेंक देते हैं। अरे ये देखो एलिफेंट। हाँ हाँ चलो बच्चों, चलो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, नीचे रेड वाले बटन पर क्लिक कर दो मेरी वीडियोस देखने के लिए। हाँ हाँ चलो येलो वाली कार तुम भी आ जाओ, तुम तो बहुत अच्छी हो। हाँ हाँ चलो, ये मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। देखो मेरे पास कितने सारे जानवर हैं। अरे ये कौन है? ओहो रैबिट, हे रैबिट, यस, जाओ जाओ तुम सबके सब। अरे ये क्या, नन्ना डोरेमोन, चलो नन्ने। अरे ये क्या, तुम तो पानी में जाकर के ढोलक बजाओ। हाँ हाँ बिल्कुल, यहाँ पर नहा लो, तुम अच्छे से नहा लो। आज तो बहुत गर्मी हो रखी है, इसलिए हम सबके सब जानवरों को नहा देते हैं और टॉयज को भी। ये देखो ये तो बाइक है, चलो बाइक को भी जरा सा नहला देते हैं। देखो सबके सब बहुत अच्छे होके नहा रहे हैं। अरे हाँ हाँ बहुत मज़ा आ रहा है। अरे हाँ हाँ बहुत मज़ा आ रहा है। वाह, अरे मम्मी ये देखो, मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है। हे यस, चलो चलो। अरे ये क्या, अरे हेलीकॉप्टर तुम नहीं नहा सकते? ओहो चलो कोई बात नहीं, तुम भी नहा लो। हाँ हाँ कुछ नहीं होता, चलो चलो नहा लो तुम। हाँ लेकिन ये देखो, अरे ये कौन है? ओहो ये तो कोई ट्रक आई है, चलो इसको भी नहलाने के लिए यहाँ पर छोड़ देते हैं। अरे नहला लो तुम सबके सब, नहा लो। ओहो देखो जेसीपी, वाह देखो कितनी सुंदर है। अरे जेसीपी तुम्हारे लिए तो हम ऐसे नहलाएंगे। यस, देखो देखो देखो, जेसीपी को तो उल्टा कर दिया। हे कितनी सुंदर है। लेकिन यहाँ पर जेसीबी के बगल में क्या था? ओहो ये तो कोई सुपर कार है, चलो इसको भी नहला लेते हैं। वाह देखो, हे बहुत मज़ा आ रहा है, हम सबको सब बहुत मज़े में हैं। हेलो दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब।